चलो देखते हैं कौन से मुल्क की लाइटर सारी तीलियों को जला देगी। सबसे पहले अफगानिस्तान, दूसरी नंबर पर अमेरिका, तीसरी नंबर पर इस्राइल, चौथी नंबर पर पाकिस्तान, आखिर में भारत की लाइटर देखने से पहले भारत से प्यार करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करके जय हिंद लिखो। पाकिस्तान से प्यार करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करके पाकिस्तान जिंदाबाद लिखो। आज देखते हैं कौन अपने मुल्क से ज्यादा प्यार करता है। आखिर में भारत की भी देख लें।